बाय द वे सम ऑफ यू वर आस्किंग मी कि आपकी बाइक में से भी इंजन नॉकिंग की साउंड आती है क्या। सो आप लोग खुद सुनिए कि मेरी बाइक से इंजन नॉकिंग साउंड आती है या नहीं। सो लेट मी नो कि आप लोग को इंजन नॉकिंग साउंड आई है नहीं। मुझे तो नहीं आती है। सो मेरा इंजन मुझे परफेक्टली फाइन लगता है। बाकी बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आ रही थी स्क्रैम्बलर 400X में कि उनकी जो है इंजन नॉक कर रही थी। बाकी एज सच अभी तक के 4500 मैंने अपनी बाइक को चला लिया है, बट मुझे एज सच कोई प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिला है।